બોટા જિલ્લા કલેક્ટર શ્રી ડોક્ટર જીનસી રોએ દેશમાં ચાલી રહેલી આપતકાલીન સ્થિતિ વચ્ચે બોટા ડિઝાસ્ટર કંટ્રોલ સેન્ટરની મુલાકાત લીધી હતી અને તેમણે તમામ કામગીરીનું ઝીણવટભર્યું નિરીક્ષણ કરીને અધિકારી શ્રીઓને જરૂરી માર્ગદર્શન આપ્યું હતું આતકે બોટાદ નિવાસ અધિક કલેક્ટર શ્રી સહિતના અધિકારી શ્રીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા गुजरात में अलर्ट है पर बोटा जिला के लिए स्पेसिफिकली कोई अलर्ट नहीं मिला पर फिर भी हमने पूर्व तैयारी के हिसाब से सारे संकलन अधिकारी के साथ हमने आज सुबह मीटिंग ले लिया सभी तैयारियों का, का रिव्यू कर दिया जैसे सिविल सप्लाईज़ हो फ्यूल का सप्लाई हो और फिर हमारे सी डी एम ओ सी डी एच ओ दोनों के तैयारियाँ अपने मेडिकल इक्विपमेंट्स को लेकर मेडिकल सर्विसेज को लेकर उसका भी हमने पूरा चर्चा किया नगर पालिका द्वारा हमने फायर सेफ्टी का भी और फायर सर्विसेज फायर टेंडर का ही खास कर कर हमने चर्चा किया तो हमारे डिस्ट्रिक्ट में अभी पूरी तरह से हम तैयार हैं पूरे सिविल लोगों के लिए जो भी हमें ज़रूरिया चाहिए वो सब हमने फ्यूल का भी स्टॉकिंग किया है सिविल सप्लाईज़ का भी इश्यू ली है साथ में हमने एनजीओ और मंदिर के साथ भी हमने चर्चा किया कि कोई भी अनफॉर्चुनेट सर्केंस अगर हो तो हम इसके लिए पूरा तैयार रहे और इसके भाग रूप में संट्रोल रूम का भी मुलाकात लिया उसका भी पूरी तैयारी हमारे पास है हमारा हॉटलाइन चालू है कंट्रोल रूम का नंबर्स भी हमने मीडिया प्लेटफॉर्म से हमने आइवेटिफाई किया है लोकल न्यूज़पेपर्स द्वारा ट्विटर अकाउंट द्वारा इंस्टाग्राम थ्रू और सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी कंट्रोल रूम का नंबर हमने प्रचार प्रसार किया है ताकि नागरिक जब चाहे हमें कॉन्टैक्ट कर सकें और सैटेलाइट फोन का भी हमने कार्यरत किया नॉर्मल जो मतलब तरीके है उस हिसाब से आप जी सकते हैं इसमें कोई इशू नहीं है इसमें पैनिक होने की कोई जरूरत अभी नहीं है और जिला वहींवटी बंध पूरी तरह से सब।